नहीं है, डबल ए कंपनी का सिलेंसर है। दो चीजें आपको इस पैकेज के अंदर गिफ्ट मिलने वाली जो कि अच्छा जी ब्रेक शू भी हाँ डाल जी, दिए दोनों ब्रेक। कोई भी मसला करे हम चेंज करके नया देंगे, भी हल्का नहीं है, वो जेन्युइन क्वालिटी वाला मोनोग्राम। ये और ये मीटर 4 केबल है, मुकम्मल ये मुकम्मल वायरिंग है पूरी मोटरसाइकिल की। ये जब ग्रिप ही ना हो तो हैंडल लगाने का क्या फायदा। 5 स्टार कंपनी की टैंकी है और ये मेटल में है। ठीक है जी, होगा हमारे व्यूअर्स को बता दूं होंडा लिखा होंडा होगा। लिखा हुआ है। सिर्फ 14,500 रुपए में आप हमसे 0 मीटर 70 बनवा के घर लेके जा सकते हैं। तो मौजूद है हमारे साथ न्यू शॉप के ऑनर फैसल भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है फैसल भाई, ठीक है? अल्लाह का शुक्र, रजा भाई आप सुनाए। अल्लाह का करम, माशाल्लाह से बड़ा खूबसूरत सुना है यार, पैकेज निकाल दिया जी, आपने। हमने कहा कि जो महंगाई का दौर चल रहा है उसमें अच्छे से अच्छा पैकेज मिलना चाहिए ताकि कस्टमर परेशान ना हो। मार्केट में भाई साहब एक इम्पोर्टेंट बात, पैकेज सब दे रहे हैं मगर इंशाल्लाह हमारा सामान जो इनका सामान होगा वो दूसरों से थोड़ा सा अलग होगा, हट के होगा। तो फैसल भाई कहाँ से स्टार्ट करेंगे? सबसे हम पहले आज के स्टार्ट पैकेज करेंगे टैंकी टापा से। दिखाएं जी, टैंकी टाप पे ये जाते सबसे पहले टैंकी हैं। टापा सेट है। भाई साहब ये देखिए जी। 5 स्टार कंपनी की टैंकी है। ठीक है जी, 0 मीटर और जी पैरा पेट्रोल हमारे व्यूवर्स इसके अंदर डालने वाले हाँ हैं। जी, ठीक है जी, बिल्कुल एक अलग बिल्कुल वेल्डिंग न्यू वाली टैंकी टैंकी। है। ठीक और है, इसकी गारंटी है लीकेज की। ठीक है, लीकेज की भी गारंटी जी, देंगे। इसकी लीकेज की गारंटी है। जबरदस्त हो गया। इसके और उसके साथ बाद टापे भी मिलने वाले हैं व्यूवर्स को। ये देखिए ये 2 टापे हैं। क्वालिटी आप देखिए, क्या जबरदस्त क्वालिटी के अंदर टापे। ठीक इसके है, साथ कान भी है और गोला भी है ये देखिए सीट जी का। मुकम्मल आपको मिलने वाला सेट। ठीक है, साथ गोला और वो सारा मतलब आपको पुराना सामान उतर के नया लगेगा। उसके बाद उसके बाद ये सीट आ गई, वो यार सीट का देखिए जी, नरम फॉर्म वाली, सॉफ्ट फॉर्म। और गारंटी वाली पीछे भी सीट लिखा है। हुआ होगा, हमारे व्यूवर्स को बता दूं कि होंडा लिखा होंडा होगा। लिखा हुआ है, कोई अलग स्पेलिंग नहीं है। इसकी 3 AE। माह की गारंटी भी है। 3 अच्छा माह जी, के अंदर अगर सीट बैठ जाए तो हम चेंज करके नई सीट देंगे। वाह जी वाह। मतलब पैकेज में लोग पैकेज देके मुकाने नहीं काम करते, हाँ ये लोग जी, गारंटियां दे रहे हैं इसमें पैकेज हल्की चीज कोई भी नहीं होगी इंशाल्लाह। की। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। उसके बाद फैसल भाई उसके बाद हमारे पास ये मरगाड़ आ गए। ये देखें जी भाई साहब, क्रोम चेक करें, जिस तरह की शीशा नहीं होता, आपको शीशे की जरूरत नहीं पड़नी बैठ नई के। चादर में मरगाड़ है ये। ठीक है, इसमें ये फ्रंट भी है और फ्रंट आ बैक गया भी है। हमारा। और इसी तरह हमारा जी ये बड़ा ये बैक बैक आ आ गया। गया ठीक है और जी, ये मेटल में है। ठीक है जी, मेटल का रखा है आप लोग के लिए VIP वाला। उसके बाद इसके बाद चैन कवर आ गया, ये ले जी, ये भी खूबसूरत मेटल जी में है। मेटल का चेन कवर। ये देखिए 0 मीटर। ठीक है, ये देखिए। और जी इसके बाद मेटल में सिलेंसर आ गया हमारे पास। वो भाई साहब और क्रोम चेक सिलेंसर भी करें। लोकल नहीं है, डबल ए ठीक है, कंपनी का सिलेंसर है। इसकी ये जाली की गारंटी है, अगर ठीक। फिटिंग के बाद भी जाली फट जाए, साउंड का कोई मसला हो, चेंज हो जाएगा। अच्छा जी, मतलब जी कि रिप्लेसमेंट ऑफर भी हाँ अवेलेबल जी। है। ठीक है, उसके बाद फैसल भाई उसके बाद आ गया हैंडल। ये देखें जी, सबसे इम्पोर्टेंट मैं देखा लोग पैकेज में हैंडल ही नहीं लगाते। भाई हैंडल नहीं लगाओगे तो बाइक पुरानी लगेगी। नया हैंडल 0 मीटर, ये देखें इसके जो आते हैं ना नक्के, बिल्कुल 0 मीटर। ठीक है जी, उसके बाद इसके बाद हैंडल की ग्रिप है। ये देखें, जब ये सामान शुरू जब हो रहा है ग्रिप ही ना मेन हो जो तो है, हैंडल लगाने का क्या फायदा। क्या फायदा। बिल्कुल ऐसे पुरानी इसमें ग्रिपें लगी मुकम्मल हो, ग्रिप सेट है। बिल्कुल ऐसे। ये देखें, ये इसका ब्रेक वाली साइड है, ये ठीक क्लच है जी, वाली साइड है मुकम्मल और ये रेस का VIP गुटका वाली। है। ठीक है जी, ये देखें बहुत जबरदस्त क्वालिटी है। ठीक है फैसल भाई, उसके उसके बाद बाद इसकी मुठ्ठियाँ आ गई, ये दोनों देखें। मुठ्ठियाँ आ गई। ठीक है जी, दोनों साइडों के हाँ मुट्ठे जी। सेट है। ओके जी, उसके बाद उसके ये बाद ये बैक फुटरेस्ट 70 ठीक के। है जी, ये बैक फुटरस हमारे आ गए। हाँ जी, ठीक है, जो दोनों। जेनवन में लग के आते हैं। उसके और बाद ये फुटरेस्ट फ्रंट के वाले रबड़, फुटरस। जो ठीक है, फ्रंट वाले ड्राइवर रबड़ पैर जो रख के बैठता है। जबरदस्त। और उसके बाद उसके बाद हमारे पास आ गई है हेडलाइट। ये देखिए, ये स्टैनले वाली हेडलाइट होती है हर बारी, और ये मुकम्मल होती है। स्टड भी इसके अंदर लगा होता है, तार भी इसकी लंबी वाली होती है और जबरदस्त क्वालिटी के अंदर होती है। ठीक है, और जी इसके बाद मीटर आ गया, ये देखिए जीरो ये भी मीटर गारंटी वाला है। अच्छा, 1000 किलोमीटर तक कोई भी मसला करे हम चेंज करके नया देंगे। मतलब ये वो वाली ऑप्शन मिल गई जो कि होंडा वाले देते हैं ना, कि अगर 1000 के अंदर कोई मसला हाँ आ जाए जी। हम आपको सही करके दे देंगे। ठीक, जबरदस्त हो गया। उसके बाद और जी बैकलाइट आ गई। ये देखिए जबरदस्त, बहुत आला। उसके बाद उसके बाद 4 इशारे आ गए। ये देखें 4 इशारे, 1 2 3 4, मुकम्मल 4 इशारे आपको मिलने वाले हैं। और उसके जिसके बाद बाद ये आगे 3 पीस वाली स्विच किट, ये देखें जी, मुकम्मल स्विच किट भी हैंडल आपको लॉक, इस टैंकी पैकेज में ढक्कन और चाबी स्विच। जबरदस्त हो गई। ये देखें मुकम्मल किट आपको मिल जाएगी। और उसके बाद उसके बाद ये वायरिंग आ गई, अच्छा जी, मुकम्मल वायरिंग कौन सी वायरिंग है। रखी हुई है? टोयो कंपनी की वायरिंग है, प्योर अच्छा कॉपर जी, में। कॉपर में वही टोयो वायरिंग। ये ये देखिए मुकम्मल मुकम्मल वायरिंग है वायरिंग पूरी आपकी मिल मोटरसाइकिल की। जाएगी। ये देखिए जबरदस्त हो गया, प्योर कॉपर के अंदर। ये देखिए गोल्डन टोयो तारों के कंपनी की साथ। वायरिंग है। ठीक है जी, टोयो की वायरिंग जबरदस्त हो गया। और उसके बाद 4 केबल हैं। अच्छा जी, केबलें ये भी डालनी ब्रेक, है। रेस, क्लच और ये मीटर, 4 वाह जी केबल हैं वाह, टोटल मुकम्मल। 4 केबलें भी आपको इस पैकेज में मिलने वाली है। जबरदस्त। उसके बाद इसमें फ्रंट मोनोग्राम, अच्छा जी, ये देखें जी, छोटी छोटी चीजों के ऊपर मिलने के आप ध्यान दें तो बड़ा खूबसूरत और लगता ये है। मोनोग्राम भी हल्का नहीं है, वो जेन्युइन क्वालिटी वाला मोनोग्राम ये है। देखिए जी, जो कि होंडा में लग के चैन आ रहा है। ठीक है जी, जबरदस्त।
और फैसल भाई उसके बाद ये बैटरी का कैपेसिटर है। अच्छा जी, मतलब कि बैटरी आपको पता है महंगी है काफी, तो बैटरी का कैपेसिटर भी आपको इस पैकेज के अंदर मिलने वाला है, जो कि आपके इसमें लाइट्स वगैरह सब इशारे वगैरह चला देगा। और इसके बाद ये ब्रेक शू है फ्रंट और बैक। अच्छा जी, ब्रेक शू भी हाँ डाल जी, दिए दोनों ब्रेक शू हैं। ये मिलेंगे देखें साथ ये साथ। ब्रेक शू भी आपके नए हो जाएंगे, मतलब बाइक की ब्रेकें भी 0-0 लगेंगी। ठीक है। ये पैकेज हमारा कंप्लीट हो गया। ठीक है, कितनी चीजें थी इस पैकेज में? इस पैकेज में 22 आइटम है। टोटल 22 साइड हाँ में। जी, टोटल 22 22 साइड आइटम में है। कितने की मिलने वाली है? 14,500 रुपए में 22 आइटम में मतलब मिलेंगी। 14,500 रुपए में आप 0 मीटर मोटरसाइकिल बना के बिल्कुल घर ले के हाँ जा जी। सकते हैं। बहुत मकबूल पैकेज है। और सबसे बड़ी ऑप्शन कि आपको 2-4 चीजें इस तरह की दिखाई है जिनकी रिप्लेसमेंट ऑफर है, अगर कोई मसला आता है तो आप रिप्लेस भी करवा सकते हैं। तो फैसल भाई जो हमारे देखने वाले कस्टमर है उनको अपना नंबर तो बताएं। 0309 48 59 940। और लोकेशन? और दूसरा नंबर भी लिख लें, 0306 067 6061। ठीक है। लोकेशन है मकरोर रोड पे, मेन से लाहौर होटल वाली साइड से आते हैं ठीक है। तो पहला पीपल का दरख्त आता है, उसके ठीक नीचे है, ये बड़ा रहमान ऑटो मशहूर के नाम से दरख्त है जी, दुकान यहाँ है पे हमारी। लगा हुआ है। तो मान लें कि मखदूम के अंबर से भी आप आगे आए तो उधर से भी बड़ा इजी लोकेशन। शॉप का हाँ नाम जी, क्या है? रहमान ऑटो के नाम से हमारी दुकान है, पीपल के दरख्त के नीचे पहली दुकान है हमारी। ठीक हो गया, ठीक हो गया। फ्रेंड वीडियो आपने अब देखी? ये गिफ्ट देख लें। अच्छा, गिफ्ट भी देने वाले हाँ हैं? जी, नहीं जी, वीडियो के एंड हम में गिफ्ट देने वाले हैं। मार्केट से हटके गिफ्ट देंगे जो कभी किसी ने गिफ्ट ये ना दिया हो। 14,500 में गिफ्ट दे दिया? 14,500 में ये अच्छा गिफ्ट जी, होगा। ये एक ये देखो रबड़ भाई किट है। यार, जबरदस्त हो गया कि ये आपको गिफ्ट मिलने वाला है। ये सारे जो रबड़ होते हैं बाइक ठीक के है जी, वो रबड़ है। मुकम्मल मुकम्मल और किट उसके आपको बाद दे दे। हम ये ओए अपने ओए ओए, ये वीवर देखो को जी देंगे यार, ये एल की लाख। ये तो बड़ा महंगा गिफ्ट ये दे कम दिया से कम आपने। 800-900 रुपए इसकी रिटेल बिल्कुल है। ऐसे ही, अभी तो मिल ही नहीं रहा है हाँ जी, मार्केट ये में। हम ये गिफ्ट देखें, देंगे अपने। देखें जी, ये भी आपको, ये 2 चीजें आपको इस पैकेज के अंदर गिफ्ट मिलने वाली, जो कि आपको किसी और ने किसी पैकेज और में नहीं दिखाई होंगी। जबरदस्त हो गया। ठीक हो गया। तो फ्रेंड वीडियो आपने देखी, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, अपने जो पुरानी बाइक लेके फिर रहा है उसको मशवरा दें कि यार ये सस्ते कम से पैसे लगा के अपनी 0 मीटर बाइक बनवा सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।